बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आसुची पुणी एक लघुचाप राज्य में होईपरे प्रबल वर्षा एने सूचना देला पानीपाग विभाग। एपटे राज्य में आहरी बढ़िबो शीत पड़िबो कुहुड़ी सेपटे शनिवार ठारू राज्य में बढ़िबो ताती कमिबो शीत शीत सरू सरू ताती बढ़िबो अस्तव्यस्त करिबो जनजीवन आकाशरू खसिबो निया वर्षा घर बाहर बना। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिमा क्रिएशन स्पेशल तेबे आकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आजर वीडियो रे जानिबा ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुचंती आपनकर संग साथी मन को वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपन माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुचंती पूर्वरु सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे राज्य को शुष्क ठंडा वायु प्रभाव रे अनेक स्थान रे शीत बढ़िछि अनेक स्थान रे रातिर तापमात्रा तळकु खसिछि 10 सहर तापमात्रा 5 डिग्री तले थिला किंतु शनिवार ठारू अनेक स्थान रे शीत धीरे धीरे कमिबो। उपकूल दक्षिण अभ्यंतर और उत्तर अभ्यंतर रे 7 सुधा 4 डिग्री बढ़ी पारे एने सूचना दैछंती वरिष्ठ पानीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेंद्रनाथ पशुपालक। पानीपाग विशेषज्ञ अनुसार भुवनेश्वर समेत उपकूल जिले में शनिवार राति स्वाभाविक तापमात्रा क्रमशः बढ़िबो शीत कमिजिबो दिन तापमात्रा भी बढ़िबो परवर्ती 4 दिन में 5 डिग्री अधिक तापमात्रा बढ़िजिबो फल दिन बेला प्रबल ताती अनुभूत हेबो। तेबे आगको ताती आहुरी बढ़िबो दक्षिण अभ्यंतर में राति तापमात्रा 3 डिग्री कमिबो से भली दिन तापमात्रा 5 डिग्री बढ़िबो फल कोरापुट रायगड़ा कलाहांडी कंधमाल भली जिले में दिन तापमात्रा बहुत बढ़ी। उत्तर अभ्यंतर में राति तापमात्रा 4 डिग्री बढ़िबो परवर्ती 2 दिन में 2 डिग्री कमी पारे दिन सर्वाधिक तापमात्रा 3 डिग्री बढ़िबो बोली डॉक्टर पशुपालक आकलन करिसंती। आसंता 2 दिन घन कुहुड़ी होई पारे सेपटे आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पूर्वानुमान कहूछि आगको आसुछि आउ एक लघुचाप राज्य में पुणी होई पारे प्रबल वर्षा। एपटे सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा और कंधमाल जिलार गोटे 2टी स्थान में शीत लहरी रहिबो एवं कुहुड़ी पड़िबो आउ 24 घंटा यार प्रभाव रही पारे।